अस्सलाम वालेकुम। मैं गौरबट सियासता के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि ख्वाजा आसफ साहब ने एक ऐसा पॉइंट ऑफ ऑर्डर रेज किया है जिसके बारे में महफिलों के अंदर तो बात हो रही थी, खुल के गल कोई नहीं सी कर रहा, मगर ख्वाजा आसफ साहब ने बात को बराह रास्त चौक के अंदर खड़े होकर बता दिया कि गल केड़े पासे जा रही है और चीज़ों को किस तरह से देखा जा रहा है। वो क्या मामला है उसके ऊपर मैं आपके साथ अभी जो मेरे पास मालूमात है वो शेयर करूँगा, मगर उससे पहले मैं एक पब्लिक सर्विस मैसेज के तौर पे ये बात बताना चाहता हूँ। और ये बराए मेहरबानी ये वाला जो हिस्सा है ये ज़रूर आपने अजीज़ो कारा इर्द गिर्द यानी गली महल्ले हर पासे इसको ज़रूर फैला दें। वजह जो है वो ये है कि इससे आम आदमी को शदीद नुकसानात हो रहे हैं और मज़ीद मुस्तकबिल में होने का ख़तरा है। वाक़या ये है कि कल यानी जो कल गुज़र गया उस दिन मुझे एक सुबह जब मैं नाश्ता कर रहा था तो उस वक़्त एक कॉल आई और कॉल में उस साहब ने ये कहा, और ये नंबर कॉल का जो है ये मैं आपके सामने चला रहा हूँ कि इस नंबर से मुझे कॉल आई और वो जो आगे से नौजवान था उसने मुझे कहा जी कि मेरा नाम लिया कि आप गौहर भट्ट साहब बात कर रहे हैं। मैं कहा जी। उन्होंने कहा जी FBR से आपका एक पोस्टल आया और वो जो है वो आपको पहुँचाना है, घर पहुँचाएँ या आप आके लेके जाएंगे। मुझे थोड़ा सा शक सा गुजरा, मैं कहा यार तू मतलब घर पहुँचा, ये लेके जाने वाली कौन सी बात है। उनका ठीक है, फिर आप इस तरह करें कि एक कोड आपके पास आया है अभी, वो कोड जो है ना आप ज़रा वो एंटर कर दें तो हमारे पास लोकेशन आ जाएगी, जहाँ पर आप होंगे हम आपको वहाँ पहुँचा देंगे। तो मुझे अगला जो ज़ाहिर है उसी वक्त मेरी सेंस ने काम किया, तो मैं कहा यार ए ना मैनू फंसा रहा और ये मेरा फ़ोन हैक करेगा। तो मैंने उसको फौरी तौर पर आगे से यानी डांटा, तो फिर वो फ़ोन बंद हो गया। अच्छा, अब जैसे ही वो फ़ोन बंद हुआ तो साथ ही मेरी स्क्रीन के ऊपर एक नंबर आ गया जो ब्लिंक कर रहा था और मैंने उसको कुछ नहीं किया, यानी अगर मेरा उस पर गलती से भी हाथ लग जाता तो वो नंबर जो है वो क्लिक हो जाना था और मेरा फ़ोन हैक हो जाना था या मेरा व्हाट्सएप हैक हो जाना था। ज़्यादा चांसेस ये थे कि मेरा फ़ोन हैक हो जाता और इसके अंदर जो कुछ था भाई फिर उदा हो जाता। तो फिर जे ਤੁਹਾਡੇ फ़ोन ਵਿੱਚ जो कुछ होवे वो किसी होर दे कोल चला जाए फिर भाई तुसी कख कंडे दे नहीं लेंदे। तो ये इस बात को एहतियात करने की ज़रूरत है। मैंने बहरहाल इस हवाले से एक जगह पे कंप्लेंट की, उनको बताया तो उन्होंने फिर मुझे ये बताया कि सर ये खानेवाल के पास फ़लाँ गाँव है और उसके अक़ब में जंगल के पास डेरा लगा के झुग्गियों में लोग बैठे हुए हैं और वहाँ पर ये सारा कुछ सर ये करते हैं और हमारे पास पहले भी इतलात हैं। लेकिन मामला ये है कि यहाँ पर जब हम कार्रवाई के लिए जाते हैं या वहाँ के मुतलका अहलकारों को और पुलिस या जो भी मुतलका अहबाब है उनसे कहते हैं तो वो गो हाथ चुक देते हैं, क्योंकि होता ये है कि जब वो वहाँ पर जाती है पुलिस तो उनकी ख़वातीन जो हैं वो आगे से खड़ी रहती हैं और फिर वो कहती कि ये जो अहलकार है इन्होंने हमारे साथ बदतहजीबी की है, बदअखलाकी की है, तो उल्टा भाजी लेने देने पैंदे। लिहाजा पुलिस वाले जो है वो या कोई भी FIA या कोई भी जो लोग हैं वो फिर पीछे हट जाते हैं। वो भाई बड़ी इज्जत बचाओ, खाम खा पर्चे होंगे, आप किस किस को बताएंगे ये झूठ बोल रही। तो एक ऐसा सीन जो है वो क्रिएट हो जाता है और ये जो लोग हैं ये भाग जाते हैं, जंगलों में निकल जाते हैं। अच्छा, ये तो हो गया मेरे साथ एक वाक़या। जब इस पर मैंने जब थोड़ी तहकीक की तो ये बात सामने आई कि जनाब आज अब से कुछ अर्सा कबल यानी ये को 1.5-2 माह पहले की बात होगी कि मुस्लिम लीग नून की बड़ी अहम ख़वातीन, मतलब जो अरकान पार्लियामेंट हैं, कौमी असम्बली की भी रुकन है, सूबाई असम्बली की भी रुकन है, सेनेट की भी रुकन है और उसमें तो एक खातून ऐसी हैं जो बहुत ही ज़्यादा जो लीडरशिप है उनके करीब तरीन खातून हैं, बल्कि 2 ख़वातीन हैं बड़ी करीब तरीन, उनमें से एक तो बहुत ही ज़्यादा करीब रहती हैं हर वक्त। वो उनके बाकायदा तौर पर व्हाट्सएप और मोबाइल हैक हो गए थे और फिर उनके नंबरों से मुख्तलिफ़ ख़वातीन को आगे से फ़ोन गए, किसी से पैसे मांगे। एक खातून के तो शायद उन्होंने 15-20 लाख रुपए निकलवा भी लिए अकाउंट में से। तो ये सारा मामला चल रहा है। साथ ही साथ एक और बात जो मंजर आम पर आई है वो ये आई है कि जिस बंदे ने मुझे कॉल की थी वो ये करते हैं कि वो व्हाट्सएप हैक करते हैं और फिर मैसेज करेंगे मुख्तलिफ लोगों को कि जनाब मुझे 5,000 चाहिए, 10,000 चाहिए, 20,000 चाहिए। जैसे ही आप उनको 20,000 या 10,000 या 50,000 भेजेंगे तो वो वहाँ से फिर आपका जो अकाउंट है उसको एक्सेस कर लेते हैं और उस अकाउंट में जो कुछ पड़ा होता है वो भी आपका ले जाते हैं। तो एक ये सिलसिला फिर आगे चलता चला जाता है। अब
ये एक और जो ग्रुप है वो क्या करता है, वो ये करता है कि जनाब ऑनलाइन शॉपिंग आप जानते हैं सबके बड़ी आजकल ना हर घर च हो रही है ऑनलाइन शॉपिंग। अक्सर औकात जो है वो आपके घर में कोई ना कोई चीज़ आई होती है, पता चलता है आपकी बेटी, बीवी, बहन, बेटा ये तुसी आप ही मंगा लेंदे हो, ठीक है। अब होता ही है कि जो पोस्टल सर्विस है, जो भी कोई, मैं अब किसी एक पोस्टल सर्विस का नाम नहीं ले रहा, वहाँ पर इनका राब्ता होता है और वो जो राब्ता होता है वो सर बताता है कि इस घर दे विच फलां खतून दे नां दे उत्ते इस महीने च 2 लाख दी 3 लाख दी कपड़े या कोई भी ग्रॉसरी का सामान है या कोई इस तरह की चीज़ है, घर की डेकोरेशन की चीज़ें हैं वो आती हैं, तो पता लग जाता है कि वो होया ते अमीर घर है ना जिथे 2-3 लाख रुपए का महाना या हफ्ते दे विच समान आ रहा है, तो फिर वो उस खातून को कॉल करेंगे और उसको फिर इस तरह से कोड डायल करने का कहेंगे और उसके नतीजे में फिर वो सारा कुछ जो है ना वो हासिल कर लेते हैं और ये सिलसिला जारी है। मेरे इल्म में ये बात आई है कि लाहौर पुलिस ने यानी फैसल साहब जो हैं, फैसल कामरान साहब, उनकी सरबराही में बाकायदा तौर पर ऐसे ही एक जो फ्रडी हैं उनको गिरफ़्तार किया है या उनको उनकी अभी वो शायद ज़ेर तफ्तीश हैं, लेकिन इस तरह एक ग्रुप के पीछे वो थे और उनको गिरफ़्तार करने में कामयाबी मिली है। और वो जो लोग हैं उनसे आगे बहुत सारी चीज़ें यानी मालूम हो रही हैं। जो मेरे पास मालूमात है उसके मुताबिक ये है कि उन्होंने कोई सिंध के इंटीरियर इलाकों की कुछ सिमें, कुछ बलूचिस्तान की और कुछ केपीके की सिमें जो हैं वो ली हुई हैं और उनसे वो कॉल्स करते हैं और कॉल करके तो जनाब इस तरह से वो लोगों को फंसाते हैं। मार वो गिरफ़्तार हो गए हैं, बहुत उनसे मज़ीद मालूमात अभी जो हैं वो निकल रही हैं, लेकिन ये एक ग्रुप है, ये 3, 4, 5 लोगों का जो गिरफ़्तार हुआ है, लेकिन इस तरह के 15 से 20 ग्रुप्स जो हैं वो इस वक़्त बड़ी यानी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और लोगों को रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर वो ठग रहे हैं। तो इसका सद्देबाब करना चाहिए अथॉरिटीज़ को। अब हकीकत ये है कि इस वक़्त जो एफआईए की इस हवाले से, साइबर क्राइम के हवाले से नफ़री है, वो टोटल मेरे ख़्याल 600 के करीब उनकी तादाद होगी और केस उन्होंने को 2-2.5 लाख रुपया होना दरख्वास्तां। तो बहुत ज़्यादा एक मसला बना हुआ है कि इनको किस तरह से काउंटर किया जाए। तो मेरे ज़हन में ये बात आई कि मैं ये बात जो है पब्लिक सर्विस मैसेज के तौर पे लोगों को बताऊं कि बराए मेहरबानी प्लीज़ किसी भी सूरत आप किसी भी जो मैसेज आते हैं उसमें कोई कोड हो, आप अननोन नंबर से आने वाले मैसेज को एक तो आप इग्नोर करें और अगर आप उसको फ़र्ज़ करें खोल लें तो वहाँ पे अगर कोई लिंक है उसको आप हरगिज़ क्लिक ना करें। कोई आपसे कहे कि आप इसमें कोड डाल लें, प्लीज़ उसमें कोड मत डालें। ये सिर्फ़ व्हाट्सएप के ऊपर नहीं हो रहा, ये मैसेंजर के ऊपर भी सारा कुछ हो रहा है, फ़ेसबुक के। इसी तरह आपको जो रूटीन का नंबर है, कॉल आती है, उसमें भी ये सारा कुछ हो रहा है। रूटीन के जो एसएमएस मैसेजेस हैं उसमें भी हो रहा है। तो ये पूरा जो है इस वक़्त एक ਫਰਾਡੀਆਂ ਦਾ ਹੜ ਆਇਆ ਆ, ਠੱਗਬਾਜ਼ਾਂ ਦਾ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ बनारसी ठग इन्होंने पंजाब का रुख किया है। तो प्लीज़ इस हवाले से ज़रा थोड़ा सा एहतियात करें क्योंकि पहला नुकसान तो हमारा होता है ना शहरी का, उसके बाद अगला जोड़ा रियासत के जोड़े इदारे उन्होंने बोझ आता कि भाई का मसला हल करो। रियासत के इदारे जोड़े ऑलरेडी उन्होंने तादाद घट है तो उत्ते 2-2.5 लाख केस भी पिया होएगा तो तुहाडा तो नुकसान हो गया। रियासती इदारे कुछ कर सके ना कर सके, तुसी तो भाजी फुड़ गए। तो बेहतर यह है कि इस तरह की किसी तरफ जाने से आप एहतियात करें। कोई नंबर जो भी अननोन हो, एक तो उसको सुनने से गुरेज करें और अगर कोई मैसेज आए तो उसको खोल के तो वो जो लिंक है या कोड है वो डालने से गुरेज करें। चाहे ये मैसेज आपको मैसेंजर पे आए, चाहे ये व्हाट्सएप पे आए, चाहे ये आपको फेसबुक पे को कहे, चाहे आपको एसएमएस आए, प्लीज़ इससे थोड़ा सा आप गुरेज करें ताकि आप बच सकें। मैं तो भाजी बाल बाल बच गया तो तुसी भी अल्लाह करे बच जाओ। अच्छा जी, अब मैं आता हूँ उस बात की तरफ जो मैंने आपसे कही कि ये जो ख्वाजा आसफ़ साहब है, इन्होंने भाई नवा कट्टा खोला हुआ है और कट्टा बिल्कुल मेरी नज़र के अंदर दुरुस्त निशानदहियाँ की हुई हैं। अब वो कहते ही हैं कि 35 साल की सर्विस के बाद अगर एक वफाकी वज़ीर जो है वो
रिटायर होता है तो उन्होंने कोई 6-7 मिलियन 70-80 लाख रुपए समझ लो ऑलमोस्ट, कोई ग्रेजुएटी वगैरह मिल रही है, चलो करोड़ पे मिलती होगी सर, 70-80 नहीं मिल रही होगी, करोड़ पे मिलती होगी। तो कहते हैं कि जनाब लेकिन एक जज जब रिटायर होता है, बल्कि उसने इस्तीफ़ा दिया है, 2 जजों ने इस्तीफ़ा दिया ना अभी, ये जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस अतर मनला साहब, तो कहते हैं इन्होंने 2 ने इस्तीफ़ा दिया है, नाम उन्होंने नहीं लिए लेकिन इशारा एक्चुअली उनका उसी तरफ है कि जनाब ये जो 2 साहब रिटायर हुए हैं, इन्होंने मतलब एक नूं 15 करोड़ लब्भा है, एक नूं 16 करोड़ लब्भा है। अच्छा फिर वो कहती है कि जनाब अगर कोई सेक्रेटरी इस्तीफ़ा देता तो क्या उसे को पैसे मिलते? आगे वो लिखती है नहीं, उन्हें सिफर मिलता, कुछ ना मिलता। क्या ये नाइंसाफ़ी नहीं है? ये जज रिटायरमेंट के फ़ायद के लिए अहल नहीं थे, लेकिन बहरहाल इन्हें भारी अदायगियाँ मिली हैं। एक जज 80 की दहाई में CSS में फ़ेल हो गया, क्या इस तरह की अदायगियों में शफाफियत और इंसाफ नहीं होना चाहिए? एक पार्लियामेंटेरियन चाहे वो 40 साल भी पार्लियामेंट का रुकन रहे, उसे कोई ना प्लाट मिलता है, ना पेंशन, ना गाड़ी, स्टाफ सिर्फ और सिर्फ तनख्वाह जो चंद माह से 4.5 लाख हुई है, उससे पहले वो पौने 2 लाख थी। गालियां, कैद और बोनस अजाफी मिलते हैं। और ये 2 जज जो बनता था और जो नहीं बनता था, सब कुछ समेट कर खुशी खुशी घर चले गए और एंड विल लिव हैप्पीली एवर आफ्टर। ये जो उन्होंने एवर आफ्टर लिखा ना सर, ये मैं बता देता हूँ क्या है सर, ये जब तक हयात रहेंगे, बल्कि जब ये दुनिया से भी खुदा ना खास्ता जब भी ये चले जाएंगे, जज साहबान चले जाएंगे, उनकी बेवा जब तक जिंदा रहेंगी ना सर, उनको भी ये सारा कुछ मिलता रहेगा। और 11 से 12 लाख रुपए सर पेंशन मिलेगी, कुछ 3.5 लाख रुपए हाउस रेंट है सर, जो रहाइश है अगर नहीं मिली हुई तो 3.5 लाख हाउस रेंट मिलेगा, वरना रहाइश मिलेगी। गड्डी, ड्राइवर, पेट्रोल, बिजली का बिल, गैस, बीमारियां, दवाइयां, सारा कुछ भाजी जड़ा ना वो सरकार वो उसको बियर करेगी। ये वो बातें हैं जो महफिलों के अंदर हो रही थी। ख्वाजा असद साहब ने इसको पब्लिकली एक डिबेट को ओपन कर दिया है। जब जज साहबान की तनख्वाहें बढ़ाई जा रही थी तो मेरा ख्याल है कि ये सिलसिला शुरू हुआ शायद जब परवेज़ मुशर्रफ साहब का दौर था, और उसके बाद जब प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब पहली बार पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट आई तो उन्होंने इसको बहुत ज़्यादा तनख्वाहों में इजाफा कर दिया था। और इसके पीछे थाट जो था वो बड़ा नेक था, और वो ये था कि एक जो जज है उसके पास केसेस आते हैं अरबों खरबों रुपए के, लोगों के स्टेक्स बहुत हाई होते हैं, हाई कोर्ट्स में जाके सुपीरियर जुडिशरी में बड़े हाई स्टेक्स होते हैं। तो उनको इस बात का यकीन होना चाहिए कि साडा किचन नहीं खराब होएगा, असी रिटायर हो घर भी चले जाएंगे, साडे घर की रोटी नहीं खत्म होने लगी, साडे बच्चों को प्रॉब्लम नहीं आने लगी, लिहाजा वो बिला खौफो ख़तर जो है वो काम करेंगे और किसी किस्म का उनको कोई लालच नहीं आएगा। तो ये एक थॉट था। ये थॉट अपनी जगह के ऊपर है, लेकिन ख्वाजा साहब ने जो पॉइंट आउट किया है वो ये है कि इन जजों की तनख्वाहों में इजाफा या इन जजों की तनख्वाहें या ये जो मरात हैं ब्यूरोक्रेट्स की हो, जजों की हो, जर्नलों की हो, जितने भी सरकारी मुलाजमीन हैं, इस मुल्क की एक एक चीज़ जो है वो पार्लियामेंट से मंजूर होती है। ये अलग बात है कि वो पार्लियामेंट में कितनी डिबेट होती कितनी नहीं होती, लेकिन भाजी सैन, अंगूठा या ताली जो भी कह लो, आइज़ और नोज़ पार्लियामेंट से होता है। उसके बाद ही कोई शय जी है वो टैक्स की मद में आती है या तनख्वाहें बढ़ती हैं। और पार्लियामेंटेरियन आप जड़ा है सर वो 40 साल भी पार्लियामेंटेरियन रह लवे, उन्होंने ना घर ना प्लाट कोई शय नहीं लभदी। ये बात 100% दुरुस्त है। अब यहाँ पर पार्लियामेंटेरियंस का ये कहना है कि उन्हें कोई चीज़ मिलनी चाहिए जो रुकने पार्लियामेंट बन जाए, लेकिन इसके ऊपर डिबेट होती है। मैं ज़ाती तौर पे इस बात का कायल हूँ कि जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, जो MNAs हैं, जो MPAs हैं, जो सेनेटर्स हैं, इनका जो सैलरीज हैं, इनकी जो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस हैं, वो सबसे ज़्यादा होने चाहिए, क्योंकि इन्होंने वो मुल्क को चलाना है, इन्होंने कानून बनाने हैं। अगर इनके स्टेक्स जो हैं वो आप उनका ख्याल रखेंगे तो फिर ये पाकिस्तान के स्टेक्स को प्रॉपर तरीके से गार्ड कर सकेंगे। और अगर इन्हां दे विच खौफ और लालच पै गया भाजी तो काम ठीक नहीं जे रहना।
मैं ख्वाजा साहब की उस बात से जो उन्होंने नहीं की इत्तेफाक करता हूँ कि पार्लियामेंटेरियंस जो हैं उनकी इज़्ज़त और उनका जो पर्क्स एंड प्रिविलेज हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा होने चाहिए। जो अब हैं 4.5 के पौने 4 लाख रुपए तनख्वाह, यकीन जानिए कुछ भी नहीं। आप ज़रा सोचें कि एक आप एमपीए या एमएनए हैं, आपने मसल मैं एमपीए की बात करता हूँ, आप फ़र्ज़ करते हैं कि मुल्तान से एमपी हैं, फ़र्ज़ करते हैं नारोवाल से एमपी हैं, फ़र्ज़ करते हैं आप लाहौर से ही एमपी हैं। आपने एक अपने घर के पास अपने हलके में एक डेरा चलाना है और फिर जब आपने लाहौर में आना है तो यहाँ पर आपके जो काम करवाने वाले आएंगे पिंड थामा तो या हल्के से लोग आएंगे, उनको जिस वक्त आपने डील करना है अपने ऑफिस में, तो उस पर ही सर जी ना तनख्वाह वो चाह पानी पर खर्च हो जाती है। एक ऑफिस की महीने की गल कर रहे हैं तो किमें गुजारे होंगे। तो बराए मेहरबानी पार्लियामेंटेरियंस का ख्याल करना मेरा ख्याल है सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। हो सकता है कि आपको मेरी बात से इत्तेफाक ना हो और अमूमन मेरे दोस्तों को इस बात से इत्तेफाक नहीं होता, लेकिन मैं पार्लियामेंटेरियंस की ज़्यादा से ज़्यादा तनख्वाह का कायल हूँ। तो आप जिस बात पर मुत्तफ़िक हैं उस पर इज़हार ख्याल फरमा दें, जिससे आपका इत्तेफाक नहीं है उस पर भी इज़हार ख्याल फरमा दें, मगर ज़रा तहज़ीब के साथ। मिलते हैं अगले व्लॉग।